इम्यूनिटी की जिनमें कमी होती है या नज़ला खांसी जिनको होता है, उनको इम्यूनिटी की दवाएं लेनी चाहिए। माजून आर केयर R4 राजस्थान। माजून आर केयर 1 चम्मच रोज़ाना सुबह खाली पेट गर्म पानी से लें। बाज़ार की वो चीज़ें जो बच्चे आजकल खाते हैं, वेफर्स और क्या क्या चीज़ें मिलती हैं, कोई भी चीज़ बाज़ार की छोड़ दें। ख़ासतौर पर खट्टी चीज़ें बिल्कुल ना खाएं और 5-6 महीने इलाज करें तो आपको फ़ायदा मुमकिन है।